इसमें आज ये प्रेजेंटेशन में देखने वाले हैं। विल गो विथ दिस प्रेजेंटेशन। नाउ देर आर टू थ्री डिफरेंट टाइप्स ऑफ एनर्जी कंजम्पशन पैटर्न्स व्हिच वी हैव। इट इज रिलेटेड विद द लाइक कमर्शियल स्पेस, डोमेस्टिक स्पेस, इंडस्ट्रियल स्पेस, एंड अकॉर्डिंग टू दैट दिस पर्टिकुलर एनर्जी ऑडिटिंग प्रोसेस इज गोइंग टू गेट some small changes in it. So as an electrical engineer, we have to see that there are certain types of consumption patterns which are available for domestic purpose, for your industrial purpose and for your commercial purpose. So ये सारी चीजें हमें ध्यान में रखनी है and then we have to prepare for our energy auditing process. Now in this particular experiment we are going to learn about the different measuring instruments and tools which are required for performing the energy audit, and then we will be going to see some steps by which we are going to perform the energy audit, and we are going to prepare a report about the educational institutes, or we are just considering that because in offline mode when we were available in the institute, तो हम हमारे इंस्टीट्यूट का ही एनर्जी ऑडिट एज अ प्रैक्टिकल कर सकते थे। वी वर गोइंग टू इन डिफरेंट रूम्स अवेलेबल क्लासरूम्स, देन अवर लैबोरेटरीज, वी आर गोइंग टू विजिट दैट प्लेस एंड आइडेंटिफाई द एनर्जी कंजम्पशन पैटर्न। सो आई होप यू ऑल आर इंटरेस्टेड इन दिस टॉपिक। जस्ट टाइप रेडी इन द चैट बॉक्स if you all are ready to learn about this. So it's simply a procedure that how we are going to perform the energy audit. Okay. So moving ahead with this, second part is how to conduct this energy audit. We will see after we understand the usage of tools and instruments. So if we talk about the industrial sectors, there are variety of energy consumption devices, energy sources, and we have to identify where are exactly the energy losses can take place. So as you know all that energy is not created, not destroyed, it is just converting from one form into another form. So we have to identify ki ye jo energy conversion hai wo kahan kahan pe ho raha hai. Say for example we are having an electricity and we are having an illuminating device. So illuminating device is definitely going to give you some light, but if we talk about dust or the dust particle which is present on that illuminating device, so what is going to happen? Agar usne 100 lumens ka light ya illumination generate kiya hai, to uske upar agar dust cover ho chuka hai, to dust cover ki wajah se kya hoga? There will be a lesser amount of electrical output, and because there is a lesser amount of output of the same electrical input, we can say that there is a energy loss. Okay. And as there is energy loss, we can consider that energy loss in our audit. Itna clear hua sabko? Perfect. So let's see what are those tools by which we are going to identify different in our industry. So we have the device or the instrument, it called as flue gas analyzer. Okay. So now flue gas analyzer, ye jo concept hai, ye jo instrument hai, ye us concept pe kaam karta hai ki flue gas. Flue gas ka matlab kya hai? When you are burning a fossil fuel, जैसे कि आप कोयला बर्न कर रहे हो या फिर आप डीजल बर्न कर रहे हो, तो वहां पे क्या होता है कि हम जो डीजल का जो कंजम्पशन है वो कंजम्पशन कितने क्वांटिटी में आप कर रहे हो। से फॉर एग्जांपल यू आर बर्निंग 5000 लीटर ऑफ डीजल पर डे, प्रोवाइड सम हीट और प्रोवाइड सम यू नो एनर्जी इन द इंडस्ट्री, एंड बिकॉज ऑफ सम लो ऑक्सीजन लेवल और बिकॉज ऑफ लो अवेलेबिलिटी ऑफ एयर कि उसमें से धुआं ज्यादा आ रहा है या CO2 लेवल ज्यादा है, तो इससे क्या होगा कि आपको समझेगा कि आपका जो फ्यूल है वो अच्छे तरीके से बर्न नहीं हो रहा है, ज्यादा धुआं आ रहा है। इसका मतलब क्या है? धुआं मतलब क्या है कि वो फ्यूल के अंदर ज्यादा नॉन कम्बस्टिबल मटेरियल है। अगर नॉन कम्बस्टिबल मटेरियल है तो वो जो फ्यूल है वो आपको इतना अच्छा इफिशियंसी नहीं देगा। तो सिमिलरली टू एनालाइज दैट ऑल थिंग्स वी आर यूजिंग दिस flue gas analyzer which is provided in the chimney, मतलब जहां से जो flue gases बाहर निकलते हैं वहां पे ये analyzer हम क्या करते हैं, उसके sensor वो लगाते हैं, so that it will be improving or identifying the combustion efficiency. तो combustion efficiency एक बार समझ में आया हमें,
ऑक्सीजन एंड सीओ का लेवल पता चला फ्ल्यू गैस में से जो हम बॉयलर से या फर्नेस से हमें मिल रहा है, देन वी विल बी एबल टू आइडेंटिफाई हाउ मच ऑफ सीओ टू इज रिलीज टू द पर्टिकुलर यू नो एयर, मतलब एक्सेस एयर कितना हमें देना जरूरी है, कितना एक्सेस एयर हमें यहाँ वहां पे जा रहा है। तो ये सारी चीजें जो है वो हम फ्ल्यू गैस एनालाइजर से करते हैं इन एनर्जी ऑडिट। नाउ यू विल बी थिंकिंग कि सर ये तो कुछ मैकेनिकल या केमिकल इंजीनियर्स का इक्विपमेंट या टूल लग रहा है, ऐसा कुछ आपने सोचा क्या, ऐसा आपको लगा यू थिंकिंग लाइक दैट? बट एज अ इलेक्ट्रिकल इंजीनियर ऑल्सो यू हैव टू थिंक इन द ओवरऑल टोटल एनर्जी स्पेस, मतलब क्या है, जितना आपका एनर्जी से रिलेटेड इंफॉर्मेशन है वो सारा एज वन एनर्जी ऑडिटर या एनर्जी ऑडिट का जो प्रोसेस है उसमें आपका ये पर्टिकुलर जितने भी फॉर्म्स ऑफ एनर्जी है उसे आपको कंसिडर करना है इन इन योर इंडस्ट्री। ओके, सो इंडस्ट्री में सिर्फ इलेक्ट्रिसिटी पे ही सारी चीजें चलती है ऐसा नहीं होता है, उसमें आपको अलग अलग फॉर्म ऑफ एनर्जी सोर्सेस एंड अलग अलग फॉर्म ऑफ एनर्जी कंजम्पशन डिवाइसेस होते हैं। सो आई होप यहाँ तक आपको समझ में आया होगा। आगे है टेम्परेचर इंडिकेटर, ये अगेन इम्पोर्टेंट पैरामीटर है हमारे एनर्जी सिस्टम में। सो इफ यू टॉक अबाउट द टेम्परेचर ऑफ गैसेस, लिक्विड, देर आर स्लरीज, सेमी सॉलिड्स, पाउडर्स, ये सबका टेम्परेचर हमें जरूरी है जानना, क्योंकि कुछ ऐसे मटेरियल्स होते हैं उनको हमें हाई टेम्परेचर पे रखना होता है, कुछ टेम्परेचर ऐसे होते हैं उनको सॉरी कुछ मटेरियल्स ऐसे होते हैं जिनको वो पर्टिकुलर टेम्परेचर रेंज के ऊपर या नीचे नहीं हम लेके जा सकते या नहीं रख सकते। तो उस समय पे क्या होता है कि हमारे वो मटेरियल के अगर टेम्परेचर बहुत ज्यादा हो गए या बहुत कम हो गए तो दोनों केस में हमें उन्हें जब हम रीयूज करेंगे तभी ज्यादा एनर्जी का इस्तेमाल करना पड़ता है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप एक एग्जांपल लेते हैं दैट वी हैव टू यूज एन ऑयल फॉर अ लुब्रिकेशन पर्पस ऑफ अ मशीन व्हेन द ऑयल इज एट 45 डिग्री सेल्सियस, अगर वो ऑयल जो है वो 45 डिग्री सेल्सियस में है तो ही हम उस ऑयल को लुब्रिकेशन के लिए यूज कर सकते हैं, ऐसे एक स्पेशल मशीन का रिक्वायरमेंट है। बट because of certain parameters, certain the environmental factors, the temperature of the oil is not remaining at the 45 degree, it is coming down to 30 degree. So whenever you are supposed to lubricate the instrument, lubricate the machine, हर time you have to use the oil heater. तो oil heater नाम का एक equipment रहता है, वो उस oil heater से क्या करता है, lubricating oil को heat करता है, and as you know ऑयल को हीट करेंगे तो उसका विस्कोसिटी पे क्या इफेक्ट होगा, टाइप योर आंसर इन द चैट बॉक्स। द ऑयल विल बिकम थिनर, यस, सो ऑयल विल बिकम थिनर एंड दैट विल बी गिविंग अ प्रॉपर लुब्रिकेटिंग रिक्वायरमेंट एज पर दैट मशीन इज कंसर्न। इफ सो द टेम्परेचर इज लो, ओके, इज इट ऑडिबल नाउ? यस सर, नाउ यू आर ऑडिबल। ओके, कहां से मिस हो गया था? 10 to 20। ओके, सो बेसिकली व्हेन वी टॉक अबाउट द ऑयल, so if oil is at 45 degrees Celsius, it will be thinner. And when it is at 45 degrees, then it will be useful for that machinery. So जब भी हम अगर oil because of our we can say normal environment temperature की वजह से अगर oil का temperature कम हो गया तो हमें क्या करना होगा, वो oil को जब भी हम reuse करेंगे तभी हमें वो oil को heat करना पड़ेगा by using the oil heaters. तो वहां पे हमारा energy क्या होने वाला है, वेस्ट होने वाला है, एंड फॉर दैट पर्पस वी हैव टू आइडेंटिफाई द डिफरेंट टेम्परेचर्स ऑफ द मटेरियल्स एट डिफरेंट टाइमिंग, एंड फॉर दैट पर्पस वी रिक्वायर्ड अ टेम्परेचर इंडिकेटर। नाउ थर्ड टूल एंड थर्ड इक्विपमेंट वी रिक्वायर्ड इज इंफ्रारेड थर्मोमीटर। इंफ्रारेड थर्मोमीटर्स आर बेसिकली व्हाट वी आर नाउडेज यूजिंग, व्हिच इज प्रोवाइडिंग अ सोशल डिस्टेंसिंग बिटवीन द मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट एंड द एरिया वेयर यू हैव टू मेजर द टेम्परेचर। In industry, this device is used many years ago because in industry you can see the equipments are so far, equipments बहुत दूर रहते हैं और वहां पे जाके उनको touch करके temperature measure करना थोड़ा difficult है, and for that purpose infrared type what you can say thermometers are basically used for energy auditing because we have to get the values of temperature. Then
thermal insulation scanner, it is another device where we can see that the insulated surface will be having certain amount of exposure to sun and exposure to the local heat. Now, what do you mean by local heat? So, if there is a furnace around, the furnace heat is also absorbed by the material. And for that purpose, we will be having this concept called as thermal insulation scanner, where we can see the surface, where we can see the surface of that particular equipment or that machinery or that insulating device. कि उसके एक सरफेस के ऊपर कितना टेम्परेचर है और वो टेम्परेचर किस तरह से स्प्रेड हुआ है, किस तरह से वो डिस्ट्रीब्यूट हुआ है. ओके, सो आई होप ये पॉइंट आपको क्लियर हुआ यहाँ पे. नेक्स्ट वी हैव इज अ स्टीम ट्रैप मॉनिटर. इट इज यूज्ड फॉर प्रोवाइडिंग वेदर द स्टीम इज ऑफ एट गुड क्वालिटी. नो व्हाई वी आर फोकसिंग ऑन द स्टीम. स्टीम क्यों हम लोग फोकस कर रहे हैं? बिकॉज इन इंडस्ट्री दिस पर्टिकुलर स्टीम is one of the major you can say that part or the material which is used in the processes. So steam ka istemal bahut sare jagah pe istemal kiya jata hai. Steam ka istemal sirf turbine pe impinge karne ke liye nahi hota hai. There are varieties of application of steam. So yahan pe ek homework question aap le lo, curiosity question le lo ki steam ka kya istemal hota hai industry mein. Alag alag istemal aapko batane hai, aapko dhoondne hai. Okay, what is the applications of steam in industry. Okay, so kuch applications hai aapko jo pata hai. As a power engineer, you know that it's about power plant or turbine basically. But iske alawa steam ka istemal dyeing industry mein hota hai. Steam ka istemal you can say painting ke liye hota hai. Then for some chemical industries mein steam ka istemal hota hai. Kuch aise materials hote hai ya kuch aise gas hote hai वो सिर्फ स्टीम में डिजोल्व होते हैं. तो ये सारी चीजें हैं. कुछ जगह पे स्टीम का इस्तेमाल प्लास्टिक बॉटल्स, ओके, उसमें एयर जो प्लास्टिक बॉटल को बनाने के लिए होता है. सो यस, देयर आर वैरायटीज ऑफ यूसेज ऑफ स्टीम. एंड बिफोर इलेक्ट्रिसिटी, बिफोर फॉसिल फ्यूल्स, स्टीम वाज वन ऑफ द मेजर यू कैन से सोर्स ऑफ एनर्जी. सो नाउ मूविंग टू द नेक्स्ट पॉइंट, इट्स अ कंडक्टिविटी मीटर used for water, like if the water is having some dissolved solids. Now what do you mean by dissolved solids? If water is containing the dissolved solids, what is the outcome, what is the effect of that dissolved solid? So basically first understand this concept called as dissolved solids. Dissolved solids kya hota hai ki jaise aapne pani ke andar when you are making a limbu pani, to pani mein kaise aap sugar ya salt jo hai wo mix karte hai, right? So that is basically a solid. And now that solid is dissolved in the water. So water में जब हम solid को dissolve करते हैं तो ऐसा जरूरी नहीं कि वो salt होगा या sugar होगा. There can be variety of minerals, variety of materials which can get dissolved in the water. Now because those materials are present in the water's purity is not there. And because of that, what happens? Effect of that industrial process when water is actually being consumed, तो वहां पे लगने वाली जो एनर्जी है वॉटर के कॉन्टेक्स्ट में अगर हम देखेंगे तो वो एनर्जी और आपके वॉटर विथ डिजॉल्व सॉलिड्स को लगने वाली एनर्जी जो होती है उसमें बहुत सारा डिफरेंस होता है. एंड बिकॉज ऑफ दैट डिफरेंस यू विल बी गेटिंग एन मोर कंजम्पशन एनर्जी. तो इस तरह से डिजॉल्व सॉलिड्स को मेजर करना जरूरी है. ऑल्सो बिकॉज ऑफ द डिजॉल्व सॉलिड्स द वॉटर इज नॉट प्योर, इट इज इम्प्योर वॉटर. ओके, नेक्स्ट इज पीएच मीटर. पीएच मीटर फॉर पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन. व्हाट डू यू मीन बाय दिस? इट इज रिलेटेड विद द एसिडिटी एंड अल्कलिनिटी ऑफ द वॉटर. मतलब आपके पानी में एसिडिक नेचर है या अल्कलाइन नेचर है ये पता करने के लिए हम ये पीएच मीटर का इस्तेमाल करते हैं. सो व्हाट इज द पीएच ऑफ नॉर्मल वाटर, जो न्यूट्रल वाटर है उसका पीएच कितना होता है, कोई बता सकता है मुझे? टाइप इन द चैट बॉक्स. अच्छा, पीएच का रेंज बता दो. चलो 0 to 14. परफेक्ट. सो उसमें से 7 जो है वो आपका बेस पीएच को बोलते हैं. बट इंडस्ट्री में ऐसा जरूरी नहीं कि हमें बेस पीएच ही मेंटेन करना रहता है. एज पर द प्रोसेसेस यू हैव टू मेंटेन द पीएच.
अगर 7 पीएच है तो वो व्हाट यू कैन से वो बेस पीएच पे पानी यूज कर रहे हैं इंडस्ट्री में, ऐसा जरूरी नहीं है. दे कैन बी यूजिंग विद अ 4 पीएच या फिर आपको 10 पीएच भी यूज कर रहे हैं, प्रोवाइडेड दैट कि जब भी कभी भी ये पानी या ये वाटर या कोई लिक्विड है वो लिक्विड का जो पीएच है वो हमेशा उसकी डिजाइन वैल्यू पे क्या होना चाहिए, रहना चाहिए. दैट इज व्हाट इज अवर कंसर्न. एंड ये सारी चीजें रिलेटेड है एनर्जी के डिफरेंट फॉर्म्स में, और हम ये जो सीख रहे हैं टूल्स इनका इस्तेमाल होता है डेटा कलेक्शन के लिए. तो एनर्जी ऑडिटिंग का जो प्रोसेस है उसका फर्स्ट स्टेप है डेटा कलेक्शन. फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू मैनेज एग्जैक्टली व्हाट यू आर सपोज टू डू इन द ऑडिट, देन यू हैव टू मेक अ दैट पर्टिकुलर प्लान, फिर उसके बाद यू हैव टू कलेक्ट द डेटा, देन यू हैव टू एनालाइज द डेटा, then you have to make a report of that data, then you have to find the solution for that particular outcomes which we have seen, and after that at the end of the total activities you will be getting the result ki hame some xyz activities karne ke baad hame kya milne wala hai, energy efficiency mein improvement मिलने वाला है. सो ओके, आई होप दिस पॉइंट इज क्लियर टू यू. देन वी हैव थर्मो हाइग्रोमीटर. सो एयर वेलोसिटी, ह्यूमिडेशन, ह्यूमिडिफिकेशन, वेंटिलेशन, एयर कंडीशनिंग, रेफ्रिजरेशन सिस्टम, ये सारे सिस्टम्स में इसका इस्तेमाल होता है. बहुत बार अगर हम देखते हैं जो कोल्ड कंट्रीज है वहां पे हीटिंग, एयर हीटिंग करना जरूरी होता है, और जो हॉट कंट्रीज है वहां पे एयर कंडीशनिंग, एयर कूलिंग करना जरूरी होता है. ये दोनों केस में अगर किसान कहां पर भी इंसुलेशन का अगर प्रॉब्लम होता है, मतलब अंदर आपके घर में ठंडी हवा है और बाहर बहुत गर्मी है, तो डेफिनेटली हीट विल फ्लो फ्रॉम द आउटर टू द इनर कूल कंडीशन. बराबर, एवरीवन एग्री? जस्ट टाइप यस इन द चैट बॉक्स. ओके, सो सिमिलरली वी टॉक अबाउट दिस पर्टिकुलर इंसुलेशन, मतलब अभी समझो बाहर गर्मी है और बाहर का गर्मी अंदर जो वहां पे एसी लगा है वहां पे क्या होगा, इट विल बी लीकिंग. सो दिस पर्टिकुलर टेंडेंसी इज हैपनिंग इन इंडस्ट्री आल्सो. तो इंडस्ट्री में जहां जहां पे हॉट एरियाज है वहां से हीट जो है वो क्या होता है, ट्रांसफर होता है कोल्ड एरिया की तरफ. तो जहां पर भी एचवीएसी या वेंटिलेशन या एयर कंडीशनिंग लगाया रहता है उसका जो इफेक्ट है, या रेफ्रिजरेशन सिस्टम है उसका जो इफेक्ट है, वो धीरे धीरे क्या होता है, कम होते जाता है, और कम होने की वजह से हमें वो डिजायर्ड इफेक्ट नहीं मिलता है, एंड दे इंक्रीज द एनर्जी कंजम्पशन. तो एचवीएसी एंड एयर कंडीशनिंग एंड रेफ्रिजरेशन सिस्टम में कहाँ कहाँ पे लॉस होता है ये हमें मेजर करना जरूरी है. देन नेक्स्ट वी हैव कैलकुलेशन ऑफ व्यू पॉइंट, एंड यहाँ पर भी हीटिंग का एचवीएसी सिस्टम में जहाँ पर भी कूलिंग जरूरत से ज्यादा होता है वहां पे एक ड्यू पॉइंट हमें मिलता है, एंड बिकॉज ऑफ विच वी आर एबल टू आइडेंटिफाई वेदर अवर पर्टिकुलर एचवीएसी सिस्टम इज कंज्यूमिंग मोर अमाउंट ऑफ एनर्जी देन द रिक्वायर्ड एनर्जी और इज देयर एनी लॉसेस. तो ये हमें इससे पता चलता है, काफी सिंपल है. नेक्स्ट इज अल्ट्रासोनिक फ्लो मीटर, मेजरमेंट ऑफ फ्लो एंड लिक्विड टू द पाइपलाइंस. पाइपलाइन को चलाने के लिए कौन जरूरी है? यस, पंप्स जरूरी है. पंप जो होते हैं वो पाइपलाइन में क्या करते हैं, लिक्विड है या गैस है उसको क्या करते हैं, प्रेशराइज करते हैं. अगर आपके पाइप के अंदर कुछ जमा हुआ है जिसकी वजह से फ्लो जो है वो प्रेशराइज फ्लो बराबर नहीं हो रहा है, तो डेफिनेटली इसका इफेक्ट किस पे जाने वाला है, आपके पंप के ऑपरेशन पे जाने वाला है. एंड फॉर दैट पर्पस वी आर यूजिंग द फ्लो मीटर्स. डेफिनेटली यूट्यूब मैनोमीटर, डिजिटल मैनोमीटर, दीज आर द इक्विपमेंट्स विच आर यूज फॉर मेजरिंग द प्रेशर एंड डिफरेंशियल प्रेशर एंड डिफरेंशियल फ्लो, सो दैट यू विल बी गेटिंग एन एग्जैक्ट अमाउंट ऑफ प्रोसेसेस डेटा. तो जो प्रोसेस डेटा जो रहता है उसमें बेनिफिट ये होता है, हमें जो पर्टिकुलर हमारा ऑडिटिंग का जो सिस्टम है उसमें जो ये ऐसे पैरामीटर्स हमें पता चलते हैं जिनकी वजह से एनर्जी जो लॉस है वो हमें पता चलता है. सो आई होप यहाँ तक सभी को समझ में आया है प्रॉपरली. नाउ गोइंग अहेड विद दिस, ये तो सारे मैकेनिकल इक्विपमेंट्स हो गए. इलेक्ट्रिकल के बारे में अगर हम बात करेंगे तो इलेक्ट्रिकल से रिलेटेड क्या क्या
हमारे पास टूल्स होने चाहिए जिसकी वजह से हम ये एनर्जी ऑडिट को अच्छे तरीके से कर सकते हैं। सो फर्स्ट ऑफ ऑल एनर्जी के बारे में अगर हम बात करेंगे तो सबसे पहले वी रिक्वायर्ड एन इंसुलेशन रेजिस्टेंस टेस्टर आईआर मेजर मीडियम मेगर जिसको बोलते हैं, वो आपको क्या करना है उसमें उसका इस्तेमाल करना है, क्योंकि इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट्स का आईआर वैल्यू इंसुलेशन रेजिस्टेंस का वैल्यू प्रॉपर होना जरूरी है। सेकेंड थिंग वी हैव इज देयर एनी एनर्जी लीकेज, इलेक्ट्रिकल एनर्जी लीकेज अगर किधर हो रहा है क्या, वो हमें देखना काफी जरूरी है। सो वी हैव अ कंटिन्यूटी टेस्टर। सो इस तरह से हमें ये एनर्जी ऑडिट में ये सारे टूल्स का जो है इस्तेमाल होता है। नाउ यू आर अवेयर अबाउट द इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट्स। ओके, इलेक्ट्रिकल में जैसे कि वाट मीटर, एनर्जी मीटर, पावर फैक्टर मीटर, देन एमीटर, वोल्ट मीटर, देन डिजिटल एनर्जी मीटर, डिजिटल वाट मीटर, देन डिजिटल मल्टीमीटर, तो ये सारे इंस्ट्रूमेंट्स तो आपको पता है, बट ये मैकेनिकल इंस्ट्रूमेंट्स ऐसे थे जो हमने आज के ये एक्सपेरिमेंट के लिए देखे, पर जहाँ इनका इस्तेमाल भी हमें क्या करता है एनर्जी ऑडिट करने के लिए, डेटा कलेक्शन करने के लिए हेल्पफुल रहता है। सो आई होप आपको ये फर्स्ट पार्ट जो है वो समझ में आया एक्सपेरिमेंट का। इसके रिलेटेड जो इमेजेस हैं वो आपको ढूंढने हैं, इसके अलावा कुछ टूल्स एंड इंस्ट्रूमेंट्स अगर है एनर्जी ऑडिट के तो वो आपको BEE के वेबसाइट पे मिलेंगे, वहां पे जाके आपको क्या करना है इसे देखना है। ओके, इसका जो विजुअल देखना है वो वहां पे आप कर सकते हो, दैट इज अप टू यू। सो इट इज अबाउट द फर्स्ट पार्ट। ये फर्स्ट पार्ट में हमें क्या लिखना है, फर्स्ट यू हैव टू मेक अ लिस्ट, सो राइट डाउन इन योर नोटबुक। सबसे पहले तो टाइटल लिखेंगे हम, टाइटल क्या है, टू स्टडी द डिफरेंट मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट्स एंड टूल्स used in energy audit. So measuring instruments and tools, इनका आपको क्या बनाना है, लिस्ट बनाना है। सो फर्स्ट पॉइंट इज मेक अ लिस्ट ऑफ दिस टूल्स एंड इंस्ट्रूमेंट्स। सेकेंड वी हैव टू सेज एंड वर्किंग, जो भी लिस्ट में हमने लिस्ट डाउन किया है उसका हमें क्या करना है, एप्लीकेशन से यूसेज एंड वो किस तरह से काम करता है, ये सारी चीजें हमें क्या करना है उसके बाद वन और टू लाइन्स में लिखना है। ओके, एंड नेक्स्ट द लास्ट पॉइंट इज एनर्जी ऑडिट में हमें इससे कौन सा पैरामीटर, वो पैरामीटर का यूनिट क्या है एंड वो पैरामीटर का इफेक्ट क्या है ऊपर सिस्टम, हाउ यू आर गोइंग टू आइडेंटिफाई दैट। तो ये आपके लिए थोड़ा सा चैलेंजिंग काम है कि इफेक्ट आपको किस तरह से समझना है। इफेक्ट का मतलब क्या है, अगर कहीं पे एयर कंडीशनिंग पाइप का इंसुलेशन खराब हो गया है और वो हमें मेजर करना है तो हम क्या मेजर करेंगे, वेदर द फ्लो इज प्रॉपर। अगर फ्लो कम हो रहा है किसी जगह पे तो इसका मतलब क्या होगा, फ्लो कम कब होगा है? जब वहां पे उसके पहले यहाँ पे लीकेज होगा, तो यू कैन से दैट कि ये पर्टिकुलर पैरामीटर से, फ्लो के पैरामीटर से जो हम फ्लो मीटर से इस्तेमाल यूज करते हैं आइडेंटिफाई करने के लिए, तो फ्लो कम हमें मिला, इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं ये पाइप में लीकेज है। लीकेज है इसका मतलब क्या है कि यहाँ पे एनर्जी जो है वो लॉस हो रही है। आई एम टेलिंग यू हम कि हो वी आर ऑल इलेक्ट्रिकल इंजीनियर्स, बट हमें एनर्जी को ब्रॉडर प्रोस्पेक्टिव से देखना है इफ वी आर टॉकिंग अबाउट द एनर्जी ऑडिट। ओके, सो आई होप दिस पॉइंट इज वेरी मच क्लियर टू यू एंड वी आर गोइंग अहेड विद द एक्सपेरिमेंट नंबर 4 पार्ट 2। ओके, इतना क्लियर है सबको, जस्ट टाइप यस इन द चैट बॉक्स। बात करेंगे एनर्जी ऑडिट के रिपोर्ट, व्हाट आर द डिफरेंट इंफॉर्मेशन यू रिक्वायर्ड इन द एनर्जी ऑडिट रिपोर्ट, दैट इज द फर्स्ट पॉइंट वी आर गोइंग टू सी। सेकंड पॉइंट वी आर गोइंग टू सी व्हिच आर द स्टेप्स वी नीड टू फॉलो बाय व्हिच वी विल बी एबल टू आइडेंटिफाई द एरियाज वेयर देयर इज एन एनर्जी लॉस। We are going to identify the method by which we are going to reduce the losses energy consumption. I hope this particular process, if followed properly, it will give a tremendous results. So, are you all interested to learn about this process? Just type interested in the chat box. Okay, perfect. So, implementation is one of the last step of the energy audit process. But the energy audit process is start with the pre-arranged appointment related with the energy engineers, energy auditor, and the industry where
you have to perform the energy audit. So energy audit is involving varieties of data, lots of data, lots of technical information, and for that purpose you required a authenticate source, an authorized source from the industry who is able to help you to gather the data if you are performing the role of energy auditor. अगर आप energy auditor का role या कर्तव्य निभा रहे हो तो आपको industry की तरफ से काफी सारी information जानकारी चाहिए होती है और इसके लिए आपको एक pre-arranged appointment या meeting करना जरूरी है. After that we have to do some confidential surveys and reviews where we will be getting in data about what exactly the situation is. What is the requirement of the client? What exactly the client want to reduce on? Whether he is only considered for the energy bill in the form of monetary या पैसे के comparison में उसको bill कम करके चाहिए, यह उसका requirement है, या उसको basically सच में energy consumption को reduce करना है. Now ये energy audit हम इसलिए करते हैं ताकि हमें पता चले कि हमारे इंडस्ट्रियल प्रोसेस में कहां कहां पे एनर्जी लॉसेस हो रहे हैं और वो एनर्जी लॉसेस हम कम कर सकते हैं. परफेक्ट. नेक्स्ट इज असेसमेंट एंड फंडिंग ऑप्शन. असेसमेंट ऑफ द डेटा, इस तरह से ये सारे टेक्निकल शॉर्ट टर्म डेटा जो हमें मिला है, ये सारे डेटा को यूज करके हम एक पर्टिकुलर सॉल्यूशन बनाएंगे. उसका एक पर्टिकुलर एक प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मिलने के बाद सबसे बड़ी दिक्कत आती है कि वो सॉल्यूशन इंप्लीमेंट करने के लिए हमें क्या करना जरूरी होता है, पैसा इकट्ठा करना जरूरी होता है. से फॉर एग्जांपल, इफ वी टेक अ टेक्निकल एग्जांपल, और हमारे इंडस्ट्री में पावर फैक्टर का प्रॉब्लम है या पावर फैक्टर को हमें करेक्ट करना है, सो वी हैव टू यूज द पावर फैक्टर करेक्शन डिवाइस. तो पावर फैक्टर करेक्शन डिवाइस का इस्तेमाल करने के लिए वी हैव टू इन्वेस्ट सम अमाउंट. पावर फैक्टर इंप्रूवमेंट का डिवाइस अगर यूज करना है तो वी हैव टू डू सम इन्वेस्टमेंट. तो वो इन्वेस्टमेंट कहाँ से आएगा? तो हम क्या बोलेंगे कि सर ये इन्वेस्टमेंट अगर आप करेंगे तो फ्यूचर में आपको क्या होने वाला है? फाइनेंशियल बेनिफिट होने वाला है. तो फ्यूचर में जो फाइनेंशियल बेनिफिट होगा उसको आप क्या करो, अभी इस्तेमाल करो और ये इंस्ट्रूमेंट जो है तो क्या करो, आप इंस्टॉल करो. तो इसे हम कहेंगे फंडिंग ऑप्शंस. ओके, नेक्स्ट इज रिकमेंडेशन. फंडिंग ऑप्शन रेडी हो गया तो हमारे पास अभी रिकमेंडेशन करना जरूरी है कि सबसे पहले आप जो हीटिंग का प्रॉब्लम है, हीटिंग इंसुलेशन का जो प्रॉब्लम है उसे सॉल्व करो. उसके बाद आप नॉइज रिडक्शन पे काम करो. उसके बाद आप ये जो आपका व्हाट वी आर टॉकिंग अबाउट लास्ट टाइम, जो आपका एनर्जी लॉसेस का एक और मतलब 2-3 पॉइंट्स आर देयर, तो उसमें से कौन सा आपको पहले करना चाहिए, तो ये सारी चीजें किस में आती है? रिकमेंडेशन में आती है. सो रिकमेंडेशन में अगर हम देखेंगे तो वी आर एबल टू आइडेंटिफाई किस तरह से हम इस एनर्जी ऑडिटिंग प्रोसेस को यूज करेंगे, एंड एट द लास्ट रिकमेंडेशन मिलने के बाद वी आर गोइंग टू द इम्प्लीमेंटेशन. इम्प्लीमेंटेशन हो गया, उसके बाद कुछ साल बीत गए तो डेफिनेटली देयर विल बी अनदर चांसेस ऑफ लॉस इन द एनर्जी कंजम्पशन. सो आई होप दिस डायग्राम इज क्लियर टू एवरीवन. आई विल गिव यू सम 2 मिनट्स टू ड्रॉ दिस डायग्राम इन योर नोटबुक. ओके, आई होप सो यू हैव डन विद द ड्रॉइंग. देयर आर 4-5 पॉइंट्स ओनली. सो नाउ मूविंग विद द स्टेप्स इन्वॉल्व्ड विद द एनर्जी ऑडिट प्रोसेस. सो फर्स्ट इज अबाउट द इनिशियल मीटिंग. सो एनर्जी ऑडिटर विल मेक अ कॉन्टैक्ट विद द सक्सेसफुल बिजनेस टू अरेंज अ मीटिंग एंड डिस्कस अबाउट द ऑडिट स्कोप. अरेंज द इंस्पेक्शन ऑफ साइट. से वी हैव टू सी वेदर इज देयर एनी पॉसिबिलिटी ऑफ दैट पर्टिकुलर बिजनेस to provide that yes we have some budget related to this, and auditor will then discuss about the initial meeting stage. So जो भी ऑडिटर यहाँ पे डिस्कस करता है वो इस तरह से रहता है कि कंपनी का एनर्जी ऑडिट एंड उसके बाद जो इम्प्लीमेंटेशन करने के लिए रिकमेंड करेंगे वो करने का उनके पास बजट है या नहीं. अदरवाइज एनर्जी ऑडिटर का जितना भी काम है वो सारा काम क्या हो जाएगा, हो जाएगा. सेकेंड है साइट इंस्पेक्शन. साइट इंस्पेक्शन करने के बाद हमें पता चलता है कि ये प्रोजेक्ट में क्या क्या प्रॉब्लम है, कहाँ कहाँ पे एनर्जी लॉस हो रहा है, कहाँ कहाँ पे हमें साइट में चेंजेस करने जरूरी है, कहाँ कहाँ पे हमें एनर्जी का जो कंजम्पशन है
उसे आइडेंटिफाई करना है, तो ये सारी चीजें साइट इंस्पेक्शन में होती है। स्टेप टू, थर्ड है डेस्कटॉप एनालिसिस। इस तरह से हम साइट इंस्पेक्शन पे जाते हैं और वहां पे हम देखते हैं कि यहाँ पर बहुत सारा फॉर एग्जाम्पल ऑयल जो है वो स्पिल हो चुका है। तो ऑयल स्पिल हुआ, इसका मतलब क्या है कि ऑयल कहीं ना कहीं से तो लीकेज हो रहा है। बराबर, टाइप यस इन द चैट बॉक्स इफ यू एग्री कि अगर इंडस्ट्री में कहाँ पे ऑयल अगर आपको गिरा हुआ दिखा तो इसका मतलब है किधर ना किधर से तो ऑयल क्या हो रहा है, लीकेज हो रहा है। तो अगर ऑयल लीकेज हो रहा है तो हमें पता चलेगा कि ये टाइप का ऑयल उस इंडस्ट्री में कहीं ना कहीं से तो परचेस किया होगा, किसी कंपनी से वो ऑयल खरीदा होगा ना। तो वो ऑयल जब खरीदा होगा तो उसका बिल रहेगा, तो जो ऑयल का जो बिल रहेगा उसमें लिखा होगा कि ये ऑयल जो है वो इतने लीटर का ऑयल का बिलिंग है इतने महीने में। उसी महीने का हम पिछले साल का देखेंगे, पिछले साल में उतना ऑयल नहीं मंगवाया था तो इस साल ही इतना ऑयल ज्यादा क्यों मंगवाया, क्योंकि वहां पे क्या है लीकेज है तो वो ऑयल वेस्ट हो रहा है। ऑयल वेस्ट हो रहा है तो हमें और ऑयल चाहिए, तो हम क्या करेंगे एक्स्ट्रा मंगवाएंगे। बराबर, जहाँ पे पहले 10 लीटर में काम चलता था अभी वहां पे 15 लीटर ऑयल मंगवाया जा रहा है। इसका मतलब क्या है, ऑयल किधर ना किधर हो रहा है। ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको ये थर्ड स्टेप में मिलती है, उसको बोलते हैं डेस्कटॉप एनालिसिस। तो एनर्जी ऑडिटर विल एक्सेस एटलीस्ट 24 मंथ बिल और जो भी अलग अलग बिल्स उसको चाहिए वो सारी चीजें वो क्या करता है उसमें देखता है, इन्वेस्टिगेट करता है क्या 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 इसमें पता चल सकता है कहाँ कहाँ पे एनर्जी लॉस हो रहा है। एंड देन वी विल बी गेटिंग द पर्टिकुलर क्या बोल सकते हैं उसको, हम एक पर्टिकुलर उसको जो एक क्लू मिलेगा कि यहाँ पे एनर्जी लॉस सबसे ज्यादा हो रहा है, तो उसे वो क्या करेगा, रिकमेंड करेगा कि इसको हमें बंद करना है, इसको हमें स्टॉप करना है। ओके ओके, तो आगे बढ़ते हैं। एक्सरसाइज नंबर 4 का सेकेंड पार्ट देख रहे हैं हम लोग, स्टेप 4 में जाते हैं। नाउ द अगेन, ये सारे डेटा मिलने के बाद, ये प्रॉपर विजिट करने के बाद, एनालिसिस करने के बाद हमें रिपोर्ट बनाना बहुत जरूरी है। इन रिपोर्ट वी विल बी सी दैट देयर इज अ स्कोप। स्कोप मतलब क्या, कि समझो अगर टाटा पावर कंपनी है या केजे सोमैया कंपनी है, समझो केजे सोमैया का सिर्फ हम लोग पॉलिटेक्निक का ही ऑडिट करने वाले हैं, मैनेजमेंट कॉलेज का ऑडिट नहीं करने वाले हैं, या फिर ये ऑडिट रिपोर्ट जो है वो सिर्फ पॉलिटेक्निक के लिए बनाया है, ये सिंसर के लिए नहीं बनाया, ये बीएड कॉलेज के लिए नहीं बनाया, ये इंजीनियरिंग कॉलेज के लिए नहीं बनाया। तो इट इज कॉल्ड एज अ स्कोप। देन लेवल ऑफ डिटेल, लेवल ऑफ डिटेल मतलब क्या, हमने इसको फ्लोर वाइज एनर्जी ऑडिट किया है, या हमने क्लासरूम वाइज एनर्जी ऑडिट किया है, या हमने ईच इक्विपमेंट वाइज एनर्जी ऑडिट किया है, या हमने ईच स्विच बोर्ड लेवल पे जाके ऑडिट किया है। तो ये सारे डिटेल्स लेवल ऑफ डिटेल्स में आ जाते हैं। एंड देन एक्यूरेसी ऑफ कैलकुलेशन, तो ये सारी चीजें हम क्या करते हैं, रिपोर्ट प्रोवाइड करते हैं। सो अगर हम एक रिपोर्ट को देखेंगे तो रिपोर्ट में हमें क्या क्या मिलता है, तो सबसे पहला पॉइंट हमें मिलता है एनालिसिस ऑफ द साइट, एनर्जी यूसेज एंड कॉस्ट। हर एक एनर्जी टाइप का अपना अपना अलग कॉस्ट होता है। इफ यू आर बर्निंग द डीजल उसका कॉस्ट अलग है, इफ यू आर बर्निंग द कोल उसका कॉस्ट अलग है, अगर हम इलेक्ट्रिसिटी इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसका कॉस्ट भी अलग है, अगर हम हमारे रूफटॉप पे ही सोलर पैनल लगा के एनर्जी का इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसका कॉस्ट अलग है। तो इस तरह से अगर हम देखेंगे तो ये सारे पॉइंट्स इस रिपोर्ट में क्या होते हैं, जुड़ जाते हैं। देन थर्ड पॉइंट है कंडक्ट अ टैरिफ एनालिसिस एंड मेक श्योर देयर आर नो एनी ओवर चार्जेस। अगर हम इंडस्ट्रियल यूसेज की बात करते हैं तो कभी कभी गलती से अगर टैरिफ रेट में चेंज हो गया तो आप जितना भी कम एनर्जी कंजम्पशन करो, अगर टैरिफ ज्यादा है तो आपको एनर्जी बिल क्या आने वाला है, ज्यादा आने वाला है, एक्स्ट्रा आने वाला है। हमें देखना है वेदर वी आर इन प्रॉपर कैटेगरी ऑफ एनर्जी टैरिफ और नॉट, ये देखने का काम भी किसका है, ऑडिटर का है, ऑडिटर। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट जो इन्फॉर्मेशन रिपोर्ट हमें प्रोवाइड करता है, इट्स अबाउट द साइट कंपैरिजन टू द सिमिलर बिल्डिंग्स एंड बिजनेस। अगर हमारे पास कोई केमिकल कंपनी है जो जीन्स को कलर करती है, ओके, जीन्स को कलर करने वाली कंपनी है, और ऐसे हमने और 5-6 कंपनी का पहले एनर्जी ऑडिट किया है, तो विद कंपेयर टू दोस 5 कंपनीज, ये कंपनी में ऐसा क्या अलग है या क्या ऐसा अलग एनर्जी लॉसेस यहाँ पे हो रहा है वो हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं। देन वी आर गोइंग टू आइडेंटिफाई हाउ एंड वेयर द एनर्जी इज बीइंग यूज्ड साइट
on the and provide a list of energy saving opportunity. So एक report में इतने सारे information जो है वो क्या रहते हैं include रहते हैं and इसके लिए ही ये जो energy auditor लोग जो होते हैं वो काफी ज्यादा amount charge करते हैं as their service fee. तो अगर आप एक अच्छे energy auditor बनते हो तो आपको बहुत सारे detail level तक जाके वो इंडस्ट्री का एनर्जी कंजम्पशन जो है वो चेक करना होता है और उन्हें ऐसे सॉल्यूशन देने होते हैं जिसकी वजह से एनर्जी कंजम्पशन जो है वो कम हो सके. ऐसा बहुत बार आपने कभी ना कभी सुना होगा कि कोलगेट कंपनी का सेल जो है वो बढ़ नहीं रहा था, तो किसी एम्प्लॉय ने उनको सजेशन दिया, रिकमेंडेशन दिया कि आप क्या करो जो उसका जो ट्यूब का जो होल होता है वो होल बड़ा कर दो ताकि ज्यादा टूथपेस्ट बाहर आए और आपका कंजम्पशन क्या हो. तो इस तरह से कोई ऐसे नॉर्मल हम दिखने वाले सजेशन भी एक प्रकार से काफी ज्यादा इम्पैक्ट करते हैं ओवरऑल बिजनेस के ऊपर. तो इसलिए एनर्जी ऑडिट को कंपनीज में फ्रीक्वेंटली किया जाता है क्रिएटिव लोगों की वजह से. ये एनर्जी ऑडिट प्रोसेस जो है वो और काफी इंटरेस्टिंग होता है. तो इफ एनर्जी ऑडिटर इज क्रिएटिव तो वो ऐसे क्रिएटिव तरीके के सॉल्यूशन देगा जिसकी वजह से उनका एनर्जी है वो कंट्रोल में आएगा. तो आई होप यहाँ तक सभी को समझ में आया है. दिस इज अ फोर्थ स्टेप. फिफ्थ स्टेप क्या है वो देखते हैं. दैट इज अबाउट द इम्प्लीमेंटेशन. इम्प्लीमेंटेशन में एनर्जी ऑडिट में दिए गए लिस्ट ऑफ ऑप्शन को और रिकमेंडेशन को क्या करते हैं हम लोग एक प्लान के हिसाब से उसको कॉस्ट इफेक्टिव एंड प्रैक्टिकल तरीके से उसको प्लान करते हैं. आफ्टर दैट वो जो एक्टिविटी इम्प्लीमेंट करना है उसके लिए हम लोग कोटेशन सप्लायर से मंगवाते हैं. कोटेशन मिलने के बाद से टेक्निकल निगोशिएशन करके वी आर गोइंग टू इम्प्लीमेंट द प्रॉपर एनर्जी सेविंग डिवाइसेस या एनर्जी व्हाट यू कैन से एनर्जी को सेव करने वाले जो रिकमेंडेशन दिए हैं उन्होंने उसका इम्प्लीमेंटेशन वहां पे हम करेंगे. ये सारी चीजें प्रोफेशनली की जाती है एंड यहाँ पर आपको ये इम्प्लीमेंटेशन करने के बाद किस तरह से बेनिफिट होता है ये आपको यहाँ पे पता करने के लिए कुछ समय लगता है, जैसे कि 3 months, 6 months, 12 months एंड अकॉर्डिंगली यू आर एबल टू आइडेंटिफाई वेदर द इम्प्लीमेंटेशन ऑफ द रिसोर्सेस इज हेल्पफुल फॉर योर कंपनी और नॉट. आफ्टर दैट लास्ट इज सपोर्ट. ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ 12 months द ऑडिटर विल कॉन्टेक्ट यू टू प्रोवाइड सपोर्ट एंड गाइडेंस. ऑडिट करने के बाद 12 months तक आपका क्या होता है आपका जो ऑडिटर है वो आपको सर्विस प्रोवाइड करता है. ओके सो आई होप दिस पॉइंट इज क्लियर टू यू एंड दिस इज व्हाट वी आर गोइंग टू लर्न इन दिस एनर्जी ऑडिट एक्सपेरिमेंट एनर्जी ऑडिट इन इंडस्ट्रियल सेक्टर. तो इसमें आपको किस तरह से इसका रिपोर्ट लिखना है. फर्स्ट यू हैव टू आइडेंटिफाई व्हाट इज द एनर्जी ऑडिट. टू राइट डाउन इन योर नोटबुक व्हाट इज एनर्जी ऑडिट. सेकंड यू हैव टू राइट डाउन अबाउट व्हाट आर द स्टेप्स इन एनर्जी ऑडिट. वी आर गोइंग टू डू द एनर्जी ऑडिट ऑफ हम लोग अभी कॉलेज का तो नहीं कर सकते. अभी आप घर पे हो तो आपके टोटल आई होप सब लोग बिल्डिंग में ही रहते हैं. ऐसा कोई है जो बिल्डिंग में नहीं रहता है. ओके तो आपका खुद का अगर बंगलो है या आपका खुद का पर्सनल घर है तो आपके आजू बाजू का जो कॉलोनी है 10-12 लोगों का या अगर चौल है तो उसमें भी 10-12 लोगों का घर रहेगा. तो ये सबका मिला के आपको एनर्जी ऑडिट करना है और उसमें आपको लिखना है कि इसके पास कौन से इक्विपमेंट्स है, कितने क्वांटिटी में है, हर एक का वेटेज कितना है. ओके देन यू हैव टू फाइंड इसका एनर्जी कंजम्पशन कहाँ कहाँ पे एनर्जी लॉसेस हो रहा है. ये सारी चीजें आपको क्या करनी है प्रैक्टिकली इजी तरीके से परफॉर्म करना है. तो अभी कल तो आपका लेक्चर होगा नहीं तो कल जो आपको 2 घंटे मिलेंगे उसमें आपको क्या करना है. यू हैव टू जस्ट बी एट योर होम स्टे सेफ और घर के अंदर कौन से रूम में कितने कितने डिवाइसेस है उसका लिस्ट बनाओ. उसका अप्लायंस का जो वाइटेज है वो लिखो कितना समय वो चलता है कितना एनर्जी आपको लगता है वो देखो. चेक फॉर योर फ्रिज. फ्रिज में जनरली क्या होता है कि जो साइड से रबर होता है वो रबर कई बार फ्रिज पुराना होने की वजह से वो रबर निकल जाता है. तो वो निकला हुआ रबर इज इंडिकेशन ऑफ लो इंसुलेशन. अगर इंसुलेशन में लो है खराब है
तो वहां से क्या हो रहा है, आपका एनर्जी लॉस जो है वो हो रहा है। सेकेंड पॉइंट है आपका, आपके घर में अगर एयर कंडीशनिंग है और आपके घर में एयर टाइट अगर आपका वो कमरा नहीं है, तो एयर कंडीशनिंग में क्या होने वाला है, आपके लॉसेस होने वाले हैं। तो अगर आपके घर में एसी है वहां पे चेक कर सकते हो कहाँ से हॉट एयर आपके घर के अंदर आ रहा है, कहाँ कहाँ पे ऐसे इनलेट्स है, कहाँ कहाँ पे ये आपका एनर्जी लॉस जो है वो पॉसिबल हो सकता है। तो इज दैट क्लियर एवरीवन? रिपोर्ट में क्या क्या लिखना है, फर्स्ट इज व्हाट इज एनर्जी ऑडिट, आपको आपके लैंग्वेज में डिटेल में लिखना है। सेकंड, यू हैव टू राइट अबाउट द स्टेप्स there for energy audit and then you have to do the energy audit for the total building. Total building में ऐसा नहीं घर घर के जा घर घर में जाके उनको सताना है, ऐसा नहीं करना है, आपके घर का ही बनाना है सिर्फ। और जो आपके बिल्डिंग में कॉमन स्पेसेस रहेंगे वहां पे आप देख सकते हो कि वहां पे हम क्या कर सकते हैं। ओके, तो इस तरह से ये दोनों एक्सपेरिमेंट आपको क्या करने हैं, परफॉर्म करने हैं। इतना क्लियर हुआ सबको एक्सपेरिमेंट नंबर 4 के बारे में?